एक गांव में एक किसान अपने खेतों में मेहनत करता था। पास ही एक तोता रहता था जो हर दिन पेड़ पर बैठकर किसान को देखता और कहता, तू इतना मेहनत करता है, क्या मिलेगा तुझे? किसान मुस्कुराकर जवाब देता, मेहनत का फल जरूर मिलता है दोस्त। एक दिन जब बारिश ज्यादा हो गई, खेत खराब हो गए। तोता हंसने लगा, अब क्या मिला? किसान शांत रहा और फिर मेहनत से खेत दोबारा ठीक किए। कुछ महीनों बाद जब फसल लहलहाने लगी तो तोता बोला, तू सही था, मेहनत कभी बेकार नहीं जाती।